सन्मान जो गुरु प्यारे, वाहगुरु जी का खालसा, वाहगुरु जी की फतेह। एसएमसी गुरमत क्लास यूएसए विच आप सारयां नूं जी आया, सारयां दा स्वागत है। सिख मिशी कॉलेज लुधियाणा वालों जिथे ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं, उत्थे आपसी फिजिकल क्लासेस भी लगदियां रहिंदियां हन। इस लड़ी विच असी लगातार तकरीबन पिछले 1.5 साल तो ये क्लास शुरू की है। उदे विच असी हर शुक्रवार भगत बाणी के औखे शब्द, जिन्हां दी विचार समझण भी थोड़ी जी कई बार मुश्किल आती है, या जिन्हां दे भाव अर्थ बड़े डूंघे हैं, उन्हां शब्दों की विचार करते हैं। आसा राग का अज का शब्द भगत कबीर जी का उच्चारण किया होया है, श्री गुरु ग्रंथ साहब जी के पावन 482 ते, जग जीवन ऐसा सुपने जैसा, जीवन सुपन समान, साच कार हम गाढ़ दीनी, छोड़ परम निदान, बाबा माया मोहित कीम, जिन ज्ञान रतन निर्लीन कहाओ। इस शब्द विचार अजे असी सरवण करांगे भैन जी मनिंदर जी मनिंदर कौर जी को। बेनती कर रहा हाँ भैन जी मनिंदर कौर जी नूं कि अज इस शब्द विचार आरंभ कर। जग जीवन ऐसा सुपने जैसा, जीवन सुपन समान, वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। जिस तरह की वीर जी ने दस्या है कि आज असी जिस शब्द दी विचार करनी है, ये शब्द भगत कबीर जी दा राग आसा विच उच्चारण कीता शब्द है। कबीर साहब जी दी बानी जो श्री गुरु ग्रंथ साहब जी विच दर्ज है, वो 222 शब्द हैं जो 17 रागां विच उच्चारण कीते हैं। इस तो अलावा श्लोक भगत कबीर जी दे सिरलेख हेठ 243 श्लोक हैं, जिस विचो एक श्लोक महला तीजा पाओ गुरु अमरदास साहब जी दा, अते 5 श्लोक महला पंजवां गुरु अर्जन साहब जी दे उच्चारण कीते हैं। ते आज दा जो शब्द है, इसका सिरलेख है आसा। ते आसा तो भाव है राग आसा। ते शब्द है जिस तरह की सामने डिस्प्ले भी हो रहा है, जग जीवन ऐसा सुपने जैसा, जीवन सुपन समानंग, साच कर हम गांठ दीनी, छोड़ परम निधानंग, बाबा माया मोह हित कीन, जिन ज्ञान रतन हिर लीन कहाओ। नैन देख पतंग उर्जे, पशु न देखे आग, काल फांस न मुगद चेते, कनक कामनी लाग, कर विचार विकार पर हर, तरन तारण सोए, कह कबीर जग जीवन ऐसा, दुती नाही कोय। इस शब्द का गायन बच्ची हरप्रीत कौर जी ने आसा राग विच तंती साज दिलरुबा नाल कीता है। तो पहला असी शब्द सरवण करांगे हरप्रीत कौर जी दी आवाज विच।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਹਾਂਜੀ, ਹੁਣੇ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਬਦ ਸਰਵਣ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਜੀ ਦਾ ਅੰਗ 482 ਅੰਗ ਤੇ ਦਰਜ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਆਸਾ ਰਾਗ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਹਰ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਲੜੀਵਾਰ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਬਾਣੀ ਦੀ ਹੀ ਵਿਚਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਕਬੀਰ ਜੀ ਗੱਲ ਬੜੀ ਡੂੰਗੀ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਇਸ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਨਾਸ਼ਵਾਨਤਾ ਨੂੰ ਹੀ ਸਮਝਾਇਆ ਹੈ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾਸ਼ਵਾਨ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਫੜ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ। ਸ਼ਬਦ 3 ਬੰਦਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਵਿੱਚੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਰਹਾਉ ਬੰਦ ਨੂੰ ਸਮਝਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰਾਂਗੇ। ਸ਼ਬਦ ਗਾਇਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਜੀ ਨੇ ਰਹਾਉ ਨੂੰ ਅਸਥਾਈ ਬਣਾ ਕੇ ਸ਼ਬਦ ਗੱਦਾ ਗਾਇਨ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਤੇ ਬਾਰ ਬਾਰ ਰਹਾਉ ਬੰਦ ਨੂੰ ਸੁਣ ਕੇ ਪੰਕਤੀ ਯਾਦ ਵੀ ਹੋ ਗਈ ਹੋਏਗੀ। ਤੇ ਬਾਬਾ ਮਾਇਆ ਮੋਹ ਹਿਤਕੀਨ ਜਿਨ ਗਿਆਨ ਰਤਨ ਹਿਰ ਲੀਨ, ਦੋਨਾਂ ਪੰਕਤੀਆਂ ਵਿੱਚ ਨੰਨੇ ਨੂੰ ਹਲੰਤ ਲੱਗਿਆ ਹੈ, ਇਸ ਲਈ ਨੰਨਾ ਥੋੜਾ ਭਾਰਾ ਕਰਕੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ। ਕੀਨ ਤੇ ਲੀਨ, ਹਿਤ ਤੋਂ ਭਾਵ ਹੈ ਪਿਆਰ, ਤੇ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਹਨ ਅਸਾਂ ਮਾਇਆ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਪਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਜਿਨ ਗਿਆਨ ਰਤਨ ਹਿਰ ਲੀਨ, ਜਿਨ ਇੱਥੇ ਮਾਇਆ ਲਈ ਆਇਆ ਹੈ, ਜਿਸ ਮਾਇਆ ਨੇ ਹਿਰ ਲੀਨ ਤੋਂ ਭਾਵ ਹੈ ਚੋਰੀ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਜਿਸਨੇ ਸਾਡਾ ਗਿਆਨ ਰੂਪੀ ਜੋ ਹੀਰਾ ਸੀ ਉਸਨੂੰ ਹੀ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਚੁਰਾ ਲਿਆ ਹੈ। ਤੇ ਚੋਰੀ ਬੰਦਾ ਕਿਸ ਦੀ ਕਰਦਾ ਹੈ? ਜਿਹੜੀ ਚੰਗੀ ਚੀਜ਼ ਹੋਏ, ਤੇ ਚੰਗੀ ਚੀਜ਼ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੀ ਸੀ? ਗਿਆਨ ਸੀ, ਮਾਇਆ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਪਾਇਆ, ਭਾਵ ਉਸਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨੇੜੇ ਆਣ ਦਿੱਤਾ, ਤੇ ਉਸਨੇ ਮਾਇਆ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ? ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜੋ ਚੰਗੀ ਚੀਜ਼ ਸੀ, ਸਮਝ ਵਿਵੇਕ ਬੁੱਧ ਸੀ, ਉਸਨੂੰ ਮਾਇਆ ਨੇ ਚੋਰੀ ਕਰ ਲਿਆ। ਜਿਸਨੇ ਮੈਨੂੰ ਸਹੀ ਰਾਹ ਦਿਖਾਣੀ ਸੀ ਉਹੀ ਚੋਰੀ ਹੋ ਗਈ। ਤੇ ਭਗਤ ਰਵਿਦਾਸ ਜੀ ਵੀ ਆਸਾ ਰਾਗ ਵਿੱਚ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝਾ ਰਹੇ ਹਨ। ਮ੍ਰਿਗ ਮੀਨ ਭ੍ਰਿੰਗ ਪਤੰਗ ਕੁੰਚਰ ਏਕ ਦੋਖ ਬਿਨਾਸ ਪੰਚ ਦੋਖ ਅਸਾਧ ਜਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੀ ਕੇਤਕ ਆਸ ਮਾਧੋ ਅਵਿਦਿਆ ਹਿਤਕੀਨ ਵਿਵੇਕ ਦੀਪ ਮਲੀਨ ਰਾਓ ਤ੍ਰਿਗਦ ਜੋਨ ਅਚੇਤ ਸੰਭਵ ਪੁੰਨ ਪਾਪ ਅਸੋਚ ਮਾਨੁਖਾ ਅਵਤਾਰ ਦੁਰਲਭ ਤਿਹੀ ਸੰਗਤ ਪੋਚ ਜੀ ਜੰਤ ਜਹਾਂ ਜਹਾਂ ਲੱਗ ਕਰਮ ਕੇ ਬਸ ਜਾਏ ਜੀ ਜੰਤ ਜਹਾਂ ਜਹਾਂ ਲੱਗ ਕਰਮ ਕੇ ਬਸ ਜਾਏ ਕਾਲ ਫਾਸ ਅਬਧ ਲਾਗੇ ਕਛੂ ਨਾ ਚੱਲੇ ਉਪਾਏ ਰਵਿਦਾਸ ਦਾਸ ਉਦਾਸ ਭਜ ਬ੍ਰਹਮ ਤਪਨ ਤਪ ਗੁਰ ਗਿਆਨ ਭਗਤ ਜਨ ਭੈ ਹਰਨ ਪਰਮਾਨੰਦ ਕਰੋ ਨਿਦਾਨ। ਜਿਵੇਂ ਹਰਨ, ਮੱਛੀ, ਭੌਰਾ, ਭੰਬਟ, ਹਾਥੀ ਆਦਿ ਜੋ ਜੀਵ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਸ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇੱਕ ਚਸਕੇ ਦੀ ਖਾਤਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਤੇ ਕਿਸੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਇੱਕੋ ਵਿਕਾਰ ਸੀ, ਪਰ ਮਨੁੱਖ ਵਿੱਚ ਤੇ 5 ਜਾਂ 7 ਪੈਰ ਨੇ ਜਾਂ ਵਿਕਾਰ ਨੇ, 5 ਜਾਂ 7 ਐਪ ਨੇ ਜਾਂ ਵਿਕਾਰ ਨੇ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਕਿਵੇਂ ਉਮੀਦ ਕਰੀਏ ਕਿ ਉਹ ਬਚ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਜੀਵ ਕਿਉਂਕਿ ਅਗਿਆਨਤਾ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਇਸ ਲਈ ਵਿਵੇਕ ਦਾ ਦੀਵਾ ਭਾਵ ਚੰਗੇ ਮੰਦੇ ਦੀ ਪਰਖ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਦੂਜੀਆਂ ਜੂਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਵਿਚਾਰਹੀਨ ਹੋਣਾ ਸੁਭਾਵਿਕ ਹੈ। ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਵਿਵੇਕ ਬੁੱਧ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤੇ ਰਵਿਦਾਸ ਜੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਮਝਾ ਰਹੇ ਹਨ ਕਿ ਤੂੰ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਵਿਕਾਰਾਂ ਦੇ ਮੋਹ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਅੱਗੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਨ, ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਸ਼ਰਨ ਆਇਆ ਹਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰ ਦਾ ਪਰਮ ਆਨੰਦ ਬਖਸ਼ੋ। ਇਹ ਪੂਰਾ ਹੀ ਸ਼ਬਦ ਕਬੀਰ ਜੀ ਦੇ ਇਸ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਵਿਆਖਿਆ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਅਵਿਦਿਆ ਹਿਤਕੀਨ, ਤੇ ਕਬੀਰ ਜੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਨ ਮਾਇਆ ਹਿਤਕੀਨ, ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਸੇਮ ਨੇ। ਮਾਇਆ ਦਾ ਮੋਹ ਹੀ ਅਗਿਆਨਤਾ ਹੈ, ਤੇ ਅਵਿਦਿਆ ਵੀ ਅਗਿਆਨਤਾ ਹੈ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ 2 ਪੱਖ ਨੇ, ਇੱਕ ਚਾਨਣ ਤੇ ਇੱਕ ਹਨੇਰਾ, ਇੱਕ ਰੱਬ ਜੀ ਤੇ ਇੱਕ ਮਾਇਆ। ਚਾਨਣ ਦੀ ਅਨਹੋਂਦ ਹੀ ਹਨੇਰਾ ਪੈਦਾ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਕਮਰੇ ਵਿੱਚ ਹਨੇਰਾ ਹੈ, ਲਾਈਟ ਜਲਾਈ, ਹਨੇਰਾ ਦੂਰ ਹੋ ਗਿਆ।
अपने आप चला गया, दूर करन दी लोड नहीं पई। हनेरा अपने आप चला गया सी, पर जदों चानन गया लाइट बंद कीती, हनेरा अपने आप वापस आ भी गया। ते दोनों पख ने इसी तरह जदों जीवन दे विचो रब जी दी होंद पाओ, गुना दी सांझ गुना दी होंद मुक्ति है, ते फिर औगना ने था लैनी ही लैनी है। ते जिवें धरती नूं सोहनी तरह वाया जावे, बीज पाया जावे, बत्तर लाया जावे, ते सोहनी फसल प्राप्त होंदी है। पर जे धरती खाली छड़ देईए ते नदीन पैदा हो जांदा है। धरती ते ओही सी, पर नदीम कुछ कम नहीं आ रहा, उल्टा धरती दी पैदावार नूं उपजाऊ ताकत नूं खत्म करी जांदा पिया है। इसलिए गुरु नानक साहब जी ने फरमाया, अमल कर धरती बीज शब्दों कर, सच की आव नित दे पानी, होए किसान ईमान जमाए ले, पिस्त दोजक मूड़े एव जानी। सुचेत होवो अपने मन दी धरती ते सोना बीज बीजो। सोना बीज केड़ा है? गुरु दा शब्द रूप बीज, गुरु दी सिख्या। सिर्फ बीज पान नाल गल नहीं बनती, उसनू सींचना भी पैना है, खाद पानी भी देना पैना है। जड़ी गुरु दी सिख्या लई सी उसते अमल करदे रहना ही सुचेत रहना है। मनुख समझदा सी इसने गुरु दी गल सुनी नहीं, मनुख ना समझ सी इसने गुरु दी गल सुनी नहीं। अविद्या हितकीन इसने अविद्या हितकीन कीता, माया मोह हितकीन कीता। फिर होया कि इस हित ने इस कोलो ज्ञान दा दीपक खोलिया। उते भगत रविदास जी दे शब्द विच भी कहा, विवेक हिरलीन इत्थे क्या ज्ञान रतन हिरलीन। माया ने जब अविद्या ने जिथे सानू सुचेत रहन दी लोड़ सी उतो हटा के दूजे पासे ला लिया, जिथे हनेरा सी अज्ञानता सी। पहले बंद विच कबीर साहब समझा रहे हन, जग जीवन ऐसा सुपने जैसा, जीवन सुपन समानंग, साच कर हम गांठ दीनी छोड़ परम निधानंग। जग स्यारी ना लाया है, इस तो भाव है जगत विच जीवन जिंदगी जा उमर। ऐसा तो भाव है इस तरह ते सुपने जैसा, और सुपने दी त्याई जीवन सुपन समानंग, सुपने दी तरह सुपने वर्गा जीवन। जगत विच बंदे दी जिंदगी ऐसी है जियो जिया सुपना है, जिंदगी सुपने वर्गी है पाओ कुछ समय लई है, थोड़े समय लई है। सच तो पावे सच्चा सदा थिर रहन वाला, गांठ तो पाओ गंड ते तरम परम निधान खजाना। पर असी इस गल नू भूल के सब तो उच्चे सुखां दे खजाने प्रभु नू छड़ के, इस सुपने वर्गे जीवन नू सदा कायम रहन वाला जान के इस नू गांठ दे रखी है। बंदे ने अपना जो जीवन बनाया है वो माया दे प्रभाव दे अधीन एक अपना नवा जीवन कर लिया है। गुर के शब्द बनावो ए मन, गुर का दर्शन संचो ए तन। एक जीवन सी जेड़ा गुरु दे रहा है, ते एक जगत जेड़ा सी ए माया वाला खड़ा हो गया, जिस विच काम क्रोध लोह मोह हंकार इसनू तोड़ रहे ने, इन्हां सोचां दे अधीन चल रहे ने। एक जेड़ा गुरु वाला रब्बी रब्बियत वाला जेड़ा जगत सी जीवन सी वो सड़ गया, क्योंकि हनेरे विच बैठा है चानन दी इसने लोड़ ही महसूस नहीं कीती। ते गुरबाणी विच भी फरमाया है कि अंदिन मूसा लाज टुकाई, गिरत कूप मैं खाए मिठाई। एडा कमाल है कि डिग्गा खूह विच पिया है, जिस लाज दे आश्रे लमकिया होया है उसनू रोज मौत रूपी चूहा कुतरदा पिया है, पर उत्थे भी चस्क्यां दा रस मानदा पिया है। इसनू पता ही नहीं कि खूह विच डिग्गा पिया हां। इसनू भगत रविदास जी ने भी कहा, कूप भरियो जैसे दादरा, कछु देश विदेश न बूझ, ऐसे मेरा मन बिख्या बिमोहया, कछ आरा पार न सूझ। सगल भवन के नायका इच्छिन दर्श दिखाए जी राव, मलिन भई मत माधवा, तेरी गत लखी न जाए,
करो कृपा भ्रम चूक गई मैं सुमत दे समझाए। डड्डू वांग खूबिज प्या है तिसनु लगता है कि यही सारा कुछ है पर असल विच ते इस तो बाहर ही जीवन सी। इसी तरह मेरा मन माया दे खूबिज इतनी चंगी तरह फसया होया है कि उसनु तो बाहर निकलन दा कोई किनारा ही नजर नहीं आंदा पाओ कोई राह ही नहीं सुझदा। फिर इत्थे भी बेनती करदे हन कि मैनू कोई राह दसो जिस नाल मेरी भटक ना मुक जाए ते मैनू भगती दी दात प्राप्त हो सके। ते कबीर साहब जी ने कहा ए जड़ा जग बना के बैठा है ना ते कबीर हार्ट जरे ज्यो लाकरी केस जरे ज्यो कास ए जग जरता देख के भयो कबीर उदास। हड्डियां की ने ए सत्ता है शरीर किथे खड़ा है हड्डियां दे टांचे ते खड़ा है जे पैर दी हड्डी टूट जाए जा रीढ़ दी हड्डी टूट जाए ते खड़े नहीं हो सकते। ए शरीर दा टांचा सत्ता है। इसी तरह आत्मक जीवन दी सत्ता सी गुण रब वाला जीवन गुणा वाला जीवन गुणा दी सत्ता ते खड़ा सी ए गुण सड़दे पैने जिवें लकड़ा सड़दियां पईयां होन ए सारा कुछ गुरु दी सत्ता वाला सड़दा देखिया ते कबीर साहब जी कहंदे ने मैं ते इस सर्दी पई सत्ता नू देख के उदास ही हो गया मैनू लग्या कि एक ही हो रहा है ए नहीं होना चाहिदा सी। ते जवाब है दा ए जग जलता देख के भज पै हर शरनाई राम अरदास करी गुर पूरे आगे रख ले हो देहो वडाई राम। मेरा ए गुना वाला जग सड़े ना। इसी तरह इस शब्द विच क्या ओ पलिया ए जो माया वाला पख है ना तू अविद्या नू हित करके बैठा है ए जड़ा तू जग बना के बैठा है काम क्रोध लोभ मोह अहंकार वाला ए अब सुपने दी न्याई है इस विच सच कुछ भी नहीं है। तू इस नू सच मान के गंड बन के बैठा है पर इस विच ते सच कुछ भी नहीं सी। तू सच नू परम निधान नू छड़ के श्रेष्ठ खजाने नू छड़ के इस नू सच मन के इस नाल गंढ पाई हुई है साडे अंदर दी मैं सानू अगे नहीं वधन दिंदी ते बड़ी वड्डी रुकावट है। मन लवो घर विच किसे नाल झगड़ा हो गया कोई तू तू मैं हो गई ते मैं कहां मैं क्यों माफी मंगा इस नू मैं माफ नहीं करना इस नू मैं बुलाना नहीं है। गंढ मार ली मैं रिश्ता छड़ दिता बुलाना बंद कर दिता किसने बंद कराया मेरे अंदर दी हौं मैंने मैंने मैं क्यों थल्ले तक्का। ते कदी सोचा है कि मैं कौन आ इस तरह बहुत कुछ है जिगन लालच दे अधीन भी असी इसे तरह करते हाँ अहंकार दे अधीन भी वासनावा दे अधीन भी असी अपने चंगे मंदे पराए दी समझ नू खो देंदे हाँ। ए जीवन मैं सच मान लिया जे देखिए ते रिश्ते वड्डे होंदे ने या फिर गल्लां वड्डियां होंदियां ने जिथे साडा प्यार होंदा है उत्थे साडी परिभाषा बदल जांदी है। दावे नाल कह सकदे हां कि पति पत्नी दी माता पिता दी भैन भरावां दी आपस विच कदी कोई लड़ाई नहीं होवी होई होवेगी है ना। ए गल कोई दावे नाल कह ही नहीं सकदा कि ए हो सकदा है इस तरह कदी नहीं हो सकता खास करके पति पत्नी दी आपस विच ते बच्चियां नाल तकरार बहुत ही लंबी नहीं चलती है जिथे चल गई उथे रिश्ते खत्म ने पर 99% नहीं चलती है। रोज ही कोई ना कोई गल ते बहस होंदी है पर क्योंकि ये रिश्ता अपना लगता है इथे कहन दा कि इथे कहन दा भी हक है ते सुनन दा भी हक है। जिन्हां रिश्तियां विच ए हक आ जांदा है ए प्यार है प्यार दा ही रूप है पर जिथे लंबी चल गई ते फिर उत्थे साथ खत्म हो जांदा है तलाक हो जांदे हैं बच्चे माता पिता तो वक हो जांदे हैं। ए आपस विच कुछ ना कुछ चलदा रहना प्यार दा एक रूप है इथे तकरारा नहीं जिथे तकरारा नहीं होंदिया इथे मतलब तकरारा नहीं होंदिया इथे आई गवाई हो जांदी है। पर जे किते होर सज्जे खब्बे होया होवे ते कहंदे आ जा दफा हो मैं तैनू बुलाना ही नहीं ए फर्क है। ए सानू समझना पैना है कि किसने कहा मन ने ही कहा कि ए मेरा अपना है
ते ए बिगाना है। ते सच नाल इसने रिश्ता तोड़ लिया ते झूठ नाल जोड़ लिया, पक्की गंढ मार ली। ए गल पहले पदे भी समझाई है कि जग जीवन ऐसा सुपने जैसा, जीवन सुपन समानंग, साच कर हम गांठ तीनी छोड़ परम निधान। हुन दूजे बंद विच कबीर साहब जी फरमाते हैं, नैन देख पतंग उर्जे, पश न देखे आग, काल फांस न मुगध चेते, कनक काम नीलाद। नैन पाव अखा नाल देख सियारी नाल आया है, ते देख के पतंग पतंगा या पंबट, उर्जे तो पावे फसदा है, पश तो पावे मूरख, ना देखे आग जिसनू आग नहीं दिसदी पई। पंबट अखा नाल आग दी लाट देखदा भी पिया है, पर उसकी लाट की खूबसूरती विच भूल जांदा है कि ये आग है, इसने मैनू साड़ देना है। काल फांस है तो पावे मौत दी फाई, ना मुगध चेते तो पावे मूरख, चेते नहीं रखदा, कनक सोना ते कामनी स्त्री। मूरख जीव सोने ते स्त्री दे मोह विच फस के मौत दी फाई नू चेते नहीं रखदा। जिवें पंबट अखा नाल दीवे दी लाड दे रूप विच एडा गवा जांदा है कि भूल जांदा है कि आग ने उसनू साड़ देना है। ते उसी तरह मूरख जीव सोने अते स्त्री दे मोह विच फस के मौत दी फाई नू चेते नहीं रखता। नैन देख पतंग उर्जे, पशु न देखे आग, नैनो नींद पर दृष्ट विकार। पतंगा लाड ते मगर जांदा है, इसनू पता है कि नेड़े गया ते मरना है, पर चंगी बड़ी लगती है, मोहित हो जांदा है। साडा मन भी इसी तरह अज्ञानता विच फसिया है। नैन देख पतंग उर्जे और नैनो नींद पर दृष्ट विकार। पर इसका दूजा पक्ष भी गुरु साहब ने कहा, बिसर गई सब तात पर आई, जब ते साध संगत मोह पाई। दोनों पक्ष ने पॉजिटिव भी ते निगेटिव भी, क्योंकि नैनो नींद पर दृष्ट विकार सी, इस करके काल फांस न मुगत चेते, कनक काम नी लाग। हुन जदों मैं लालच कीता ता मन ग्रसत होया, पराय रूप विच काम वासनावां विच। पर पुरख जाए दोनों लई है, पुरख जा स्त्री, पर पुरख जा पर स्त्री दा संग कीता, उस विच गलतान हुंदे हो ते फिर खराबी कित्थे पैदा हुंदी है। निमक काम स्वाद कारण, कोट दिनस दुख पावे, पल दा स्वाद है, करी मोहत रंग माने, फिर बहुर बहुर पछतावे। हर एक चीज सिर्फ काम वासना ही नहीं, लालच अहंकार सब इसी तरह हन। जरा जे सैटिस्फैक्शन लई असी रिश्ते खराब कर लेंदे हाँ, समाज विच भी यही इना दी खातर पता नहीं की घटनावां हो जांदियां हन। पर स्वाद जड़ा है ये बहुत थोड़े समय लई है, पर इस दी खातर असी किन्ने गलत काम कर जांदे हाँ, क्योंकि इसनू ए मरना याद नहीं है। काल फांस ना मुगध चेते, कनक काम नी लाग। इसनू चेते ही नहीं है, सिर्फ ते सिर्फ तन ते पर रूप, कनक तो पाव है सोना ते तन पदार्थ, ते कामनी तो स्त्री, पराया रूप। ए सिर्फ स्त्री लई नहीं है, दोनों लई आ सकता है। ए माड़ा पग दिखा के चंजोड़िया है। ते हुन तीजे बंद विच कबीर साहब जी फरमाते हैं, कर विचार विकार पर हर, तरन तारन सोए, कह कबीर जग जीवन ऐसा दुती नाही कोए। इथे पर हर तो भाव है परे करना जा छड़ देना, ते जग जीवन ए शब्द पहली तुक विच भी आया है, उथे गग्गा सियारी नाल आया है। दुती तो भाव है दूजा जा बराबर दा। जदों भी अंत मुक्ता रूप विच लग्या होएगा ऐड़ा, ते पहला बिहारी है, ते जहां दीर्घ मात्रा होवे ते उस लग दी आवाज खिंची जावेगी, ते ऐड़े दी अपनी आवाज नहीं आएगी। कबीर साहब फरमाते हैं कि तू विकार छड़ दे अते प्रभु नू चेते कर, वो प्रभु ही तेरे संसार समुंदर तो तारन वाला जहाज है।
ਅਤੇ ਉਹੀ ਸਾਡੇ ਜੀਵਨ ਦਾ ਆਸਰਾ ਹੈ। ਦੁੱਤੀ ਨਾਹੀ ਕੋਈ, ਉਸਦਾ ਦੂਜਾ ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜਗ ਜੀਵਨ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਬਣਾ ਕੇ ਬੈਠਾ ਹੈ ਮਾਇਆ ਵਾਲਾ, ਜੋ ਪਹਿਲੇ ਬਿੰਦ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਹੈ, ਤੇ ਆਪਣੇ ਜਗ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਉਸ ਜੀਵਨ ਦੇ ਦਾਤੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜ। ਇੱਥੇ ਤੀਜੇ ਬੰਦ ਵਿੱਚ ਜੋ ਇਕੱਠਾ ਆਇਆ ਹੈ ਰੱਬ ਜੀ ਲਈ ਆਇਆ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਜਗ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਉਸ ਜਗਤ ਦੇ ਜੀਵਨ ਦਾਤੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜ। ਨਾ ਹੀ ਕੋਈ ਤੋਂ ਭਾਵ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ ਹੋਰ ਕੋਈ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਜੇ ਹੋਰ ਬਾਣੀ ਰਾਹੀਂ ਸਮਝਣਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮ੍ਰਿਗ ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਜੋ ਜਗ ਰਚਨਾ ਜਾਂ ਦੇਖੋ ਹਿਰਦੇ ਵਿਚਾਰ, ਆਪਣੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਚਾਰ ਕੇ ਵੇਖ ਲਓ ਕਿ ਇਹ ਜਗਤ ਦੀ ਖੇਡ ਮ੍ਰਿਗ ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਵਾਂਗ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਪਿਆਸਾ ਹਿਰਨ ਮਰੂਥਲ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਲੱਭਣ ਪਿੱਛੇ ਧੋਖਾ ਖਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਚਮਕਦੀ ਰੇਤ ਦੂਰੋਂ ਉਸਨੂੰ ਪਾਣੀ ਵਾਂਗ ਦਿਸਦੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਦੌੜ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਜਦ ਨੇੜੇ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖਦਾ ਹੈ ਤੇ ਬੜਾ ਨਿਰਾਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਨੁੱਖ ਵੀ ਮਾਇਆ ਪਿੱਛੇ ਦੌੜਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਦੌੜ ਦੌੜ ਕੇ ਆਤਮਕ ਮੌਤ ਮਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਪੱਟਾ ਦੇ ਸਵਈਏ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪਰਚੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ, ਤਾਰਨ ਤਰਨ ਸਮਰਥ ਕਲਯੁਗ ਸੁਨਤ ਸਮਾਧ ਸ਼ਬਦ ਜਿਸ ਕੇਰੇ। ਜਿਸ ਗੁਰੂ ਦੀ ਬਾਣੀ ਸੁਣਦਿਆਂ ਸਮਾਧੀ ਵਿੱਚ ਲੀਨ ਹੋ ਜਾਈਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਗੁਰੂ ਕਲਯੁਗ ਵਿੱਚ ਸੰਸਾਰ ਸਾਗਰ ਤੋਂ ਤਾਰਨ ਲਈ ਸਮਰਥ ਜਹਾਜ ਹੈ। ਕਰ ਵਿਚਾਰ ਵਿਕਾਰ ਪਰਹਰ ਤਰਨ ਤਾਰਨ ਸੋਏ, ਕਹਿ ਕਬੀਰ ਜਗ ਜੀਵਨ ਐਸਾ ਦੁਖੀ ਨਾਹੀ ਕੋਈ। ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਵਿਚਾਰ ਕਰਕੇ ਵੇਖੀਏ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਕੀ ਪਏ ਹਾਂ। ਰੇ ਮੂੜੇ ਲਾਹੇ ਕੋ ਤੂੰ ਢੀਲਾ ਢੀਲਾ, ਤੋਟੇ ਕੋ ਬੇਗ ਧਾਇਆ, ਸਸਤ ਵਖਰ ਤੂੰ ਕਿੰਨੇ ਨਾਹੀ, ਪਾਪੀ ਬਾਧਾ ਰੇ ਨਾ ਰੇ ਨਾਇਆ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਬੜੀਆਂ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਝੰਜੋੜਿਆ ਹੈ। ਮੂਰਖ ਮਨਾ ਜਿੱਥੇ ਆਤਮਕ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਲਾਭ ਹੋਣਾ ਹੈ ਉੱਥੋਂ ਤੇ ਤੂੰ ਆਲਸ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਘਾਟੇ ਦੇ ਸੌਦੇ ਵੱਲ ਨੱਸ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਜਗ ਤੋਂ ਤਾਰਨ ਵਾਲਾ ਮਾਲਕ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੋਭ ਲਾਲਚ ਦੀਆਂ ਲਹਿਰਾਂ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਡੁੱਬਦਾ ਪਿਆ ਹੈ, ਇੱਥੋਂ ਕੋਈ ਕੱਢ ਸਕਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਮਾਲਕ ਹੈ, ਉਹ ਇੱਕ ਪਰਮਾਤਮਾ ਹੈ। ਲੋਭ ਲਹਿਰ ਅਤ ਨਿਜਰ ਬਾਜੇ, ਕਾਇਆ ਡੁੱਬੇ ਕੇਸ਼ਵਾ, ਸੰਸਾਰ ਸਮੁੰਦੇ ਤਾਰ ਗੋਬਿੰਦੇ, ਤਾਰ ਲੈ ਬਾਪ ਬੀਠਲਾ, ਜਾਂ ਬਾਬਾ ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਦੂਰ ਨਾ ਦੇਖ, ਸਰਬ ਜੋਤ ਜਗ ਜੀਵਨਾ ਸਿਰ ਸਿਰ ਸਾਚਾ ਲੇਖ। ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਤੇਰੇ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਹੈ, ਉਸਨੂੰ ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਦੂਰ ਨਾ ਸਮਝ। ਸੱਚਾ ਲੇਖ ਲਿਖਣ ਦੀ ਜਾਚ ਨੇ ਇਸ ਸੱਚੇ ਲੇਖ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਪਾਉ ਸਾਗਰ ਤੋਂ ਪਾਰ ਉਤਾਰਨਾ ਹੈ। ਪਾਓ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਹੁਕਮ ਜਾਂ ਕਹਿ ਲਈਏ ਨਿਯਮ ਸਭ ਲਈ ਸਦਾ ਅਟਲ ਹੈ। ਇਸ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਨਾਸ਼ਵੰਤਾ ਨੂੰ ਹੀ ਸਮਝਾਇਆ ਹੈ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾਸ਼ਵਾਨ ਹੈ ਜਿਸਨੂੰ ਅਸੀਂ ਫੜ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ। ਤੇ ਅਸੀਂ ਲੜੀਵਾਰ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਬਾਣੀ ਦੀ ਵਿਚਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਕਬੀਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਅਰਬੀ ਸ਼ਬਦ ਅਲ ਕਬੀਰ ਤੋਂ ਆਇਆ ਹੈ, ਜਿਸਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਮਹਾਨ। ਕਾਸ਼ੀ ਵਿਦਵਾਨਾਂ ਦਾ ਅਸਥਾਨ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਕਬੀਰ ਜੀ ਨੂੰ ਦੂਜੇ ਦੂਜੇ ਮਤ ਮਤਾਂਤਰਾਂ ਦੇ ਨਿਯਮ ਜਾਣਨ ਅਤੇ ਚਰਚਾ ਕਰਨ ਦਾ ਚੰਗਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ। ਤਿੱਖਣ ਬੁੱਧੀ ਹੋਣ ਕਰਕੇ, ਪੂਰਨ ਗਿਆਨੀਆਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਕਰਕੇ ਆਪ ਗਿਆਨੀ ਹੋਏ, ਅਤੇ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਆਏ ਅਨੇਕਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਲਾਭ ਹੋਇਆ। ਕਾਸ਼ੀ ਵਿੱਚ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਸਥਾਨ ਕਬੀਰ ਚੌਰਾ ਨਾਂ ਨਾਲ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਹੈ। ਕਬੀਰ ਫਿਲਾਸਫੀ ਦਾ ਗੁਰਮਤ ਵਿਚਾਰਧਾਰਾ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਸੁਮੇਲ ਹੈ, ਤੇ ਕਾਸ਼ੀ ਵਿੱਚ ਮਰਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਮੁਕਤੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਮਗਰ ਮਰਨ ਵਾਲੇ ਦੀ ਗਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਇਸਦਾ ਖੰਡਨ ਕਰਨ ਲਈ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਆਪਣੇ ਅੰਤਮ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਕੁਛ ਸਮਾਂ ਪਹਿਲੇ ਮਗਰ, ਜੋ ਕਿ ਗੋਰਖਪੁਰ ਤੇ ਪੱਛਮ ਵੱਲ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਵਸ ਗਏ, ਤੇ ਅਨਮਤੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਪਾਏ ਇਹਨਾਂ ਵਹਿਮਾਂ ਭਰਮਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢਣ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਵੀ ਉਚਾਰਨ ਕੀਤੇ। ਜੋ ਜਲ ਛੋੜ ਬਾਹਰ ਭਇਓ ਮੀਨਾ, ਪੂਰਬ ਜਨਮ ਹੋ ਤਪ ਕਾ ਹੀਨਾ, ਅਬ ਕਹੋ ਰਾਮ ਕਵਨ ਗਤ ਮੋਰੀ, ਤਜਲੇ ਬਨਾਰਸ ਮਤ ਭਈ ਥੋਰੀ। ਇਹ ਸ਼ਬਦ 326 ਅੰਕ ਤੇ ਦਰਜ ਹੈ। ਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਸ਼ਬਦ ਹੈ, ਤੇਰੇ ਭਰੋਸੇ ਮਗਹਰ ਬਸਿਓ,
मेरे तन की तपत बुझाई, पहले दर्शन मघर पायो, फुन काशी बसे आई। ये शब्द अंग 969 ते दर्ज है। कबीर जी की बाणी नु गुरु ग्रंथ साहिब जी विच दर्ज करन दा यही कारण सी कि ये गुरमत अनुसारी सच ते पैरा दे रही सी, हते कर्म कांडा दा विरोध कर रही सी। ये कबीर साहिब जी दे बारे कुछ आम कही जान वाली गल्लां सन, बस इन्नी ही बेनती प्रवान करनी जी हुई। बेहंत भुला लई खिमा दी जा सकां। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।